हम लोग रात में आज पार्टी है, हंसते हैं चलो। दोस्तों मैं अभी क्या पहनूं, साड़ी पहनता हूँ। दोस्तों मैं अभी क्या पहनूं, शेरवानी पहनता हूँ। दोस्तों मैं अभी क्या पहनूं, झुमका पहन लेता हूँ। दोस्तों अभी मैं क्या पहनूं, नेकलेस पहन लेता हूँ। तो अभी मैं क्या पहनूं, चश्मा पहन लेता हूँ। Sorry, it's DJ. दोस्तों मैं अभी चश्मा पहन लेता हूँ। दोस्तों अभी मैं क्या पहनूं, पगड़ी पहन लेता हूँ। You can get some. दोस्तों अभी मैं क्या पहनूं, ताज पहन लेता हूँ। तो अभी मैं क्या पहनूं, लिपस्टिक वाला होठ पहन लेता हूँ। दोस्तों मैं अभी लिपस्टिक वाला होठ पहन लेता हूँ। दोस्तों आप चैनल में नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना आगे वीडियो देखने के लिए।